घर के बने हुए चिकन बर्गर की रेसिपी अब तैयार है। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये मैंने कैसे बनाई है। आइए देखें। हेलो फ्रेंड्स, एक बार आपका फिर से स्वागत है सुधा की रसोई में। और आज आपको मैं बनाकर दिखाने वाली हूँ चिकन बर्गर। जिसके लिए मैंने जो सामान लिया हुआ है वो है ये बर्गर है, ये ब्रेड क्रम है, ये बिल्कुल महीन कुटा हुआ लहसुन है, ये चिकन मसाला है, लाल मिर्च, नमक, काली मिर्च और ये चिकन के ये इस तरह से करके ये फिले लिया हुआ है मैंने। और इसके जो अंदर जो भर रहा है मैंने वो सामान, उसमें ये मैंने सलाद पत्ता है और ये प्याज है कटी हुई और टमाटर है और मेयोनीज़ है और ये टमाटो केचप है। अब मैं आपको इसकी जो पैटी है वो बनाकर दिखाऊंगी कि वो मैं किस तरह बना रही हूँ। उसके लिए जो ये मैंने कॉर्नफ्लोर लिया हुआ है, इसमें मैं थोड़ा सा ये चिकन मसाला डालूँगी, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी ये लाल मिर्च, अगर आप स्पाइसी खाना चाहते हो तो थोड़ी तेज डाल सकते हैं, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा ये लहसुन। इसे अच्छे से मिक्स करना है आपको। और मिक्स करने के बाद इसको आपने अच्छे से गाढ़ा घोल बनाना है, पतला नहीं करना है। इसको अच्छे से घोल लेना है। ये नीचे जमता रहता है तो इसको अच्छे से नीचे से भी ऐसे करके आप अच्छे से घोल लीजिए। और देखिए जैसे कि ये हमारा जो है बैटर तैयार हो गया है। अब मैं इसमें ये चिकन का जो है फिले है ये डालकर ब्रेड क्रम्ब लगाकर और आपको तल के दिखाऊंगी। ये देखिए हम दूसरा भी ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए ये हमने अच्छे से इसको ब्रेड क्रम्ब में लगा दिया है। अब ये देखिए हमने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है, ये हल्का गरम हो चुका है। अब मैं इसमें जो ये फिले है ये हल्की आंच पर तल दूंगी। इसे गोल्डन ब्राउन ही सेकना है, ज़्यादा इसको काला नहीं करना। जब ये एक साइड से अच्छे से सेक जाएगा फिर मैं इसको पलट कर दूसरी साइड से भी सेक लूँगी। अब ये देखिए जैसे ये गोल्डन और क्रिस्पी हो चुका है। अब हम इसे निकाल कर 5 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे और इतना हम बर्गर की प्रिपरेशन करेंगे। अब हम सबसे पहले इन बर्गर में अच्छे से बटर लगाकर सेक लेंगे। पहले तवा गरम करें हल्का सा। इस तरह से अब हम बर्गर को ये बटर में लगाकर हल्का ब्राउन करके सेक लेंगे, हल्का गोल्डन। देखिए हल्का गोल्डन हो चुका है।
इसको थोड़ा सा और सेक लेंगे। और अब मैं आपको इसमें पैटी लगा कर दिखाऊंगी कि मैं इसको कैसे सजाऊंगी। अब मैं देखिए बर्गर को सजाने जा रही हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कैसे सजाऊंगी। मैं इसमें बर्गर की एक साइड में टमाटो केचप और मेयोनीज लगाऊंगी और एक साइड में मैं ये स्पाइसी सॉस और मेयोनीज मिक्स करके लगाऊंगी। इस तरह से हम पूरा इसको कवर कर देंगे और दूसरे बर्गर में भी हम इसी तरह से लगाएंगे। ये देखिए ये इस तरह से तैयार है। अब हम इस पे सलाद पत्ता फिर ये जो हमने चिकन की जो पैटी बनाई है ये इस पे रखेंगे। इसके ऊपर ये टमाटर, प्याज, अब बर्गर को थोड़ा और क्रीमी बनाने के लिए मैं थोड़ी मेयोनीज और इस पे इस्तेमाल करूंगी। इस तरह से अब ये देखिए ये मेरे चिकन पैटी बर्गर तैयार है खाने के लिए। और आप प्लीज़ इसको घर पे बनाकर और खाकर जरूर देखिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू।